अस्सलाम वालेकुम सारे भाई, ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। ये घर के बच्चे फॉर सेल हैं, ये नज़र कर लें सारे। ये पहला सियालकोटी बच्चा, आगे सबचीना बच्चा है, आगे फिरोजपुरी बच्चा है, ये इंडियन बच्चा है, ये चपड़ा है, ये कमगर है, आगे फिर सबचीना, आगे कमगर बच्चा है, उसके आगे भी कमगर बच्चा है, वो पीछे डब वाला बच्चा है, ये टैडी बच्चा है, ये ज़ीरा, एक ये जोड़ा है बच्चा, वो पीछे लटका है, ये भी कसूरी बच्चा लाल आँखों। जिस मेरे भाई की समझ में कॉल या व्हाट्सएप पर रब्ता कर ले। लोकेशन मेरी लाहौर गाजी रोड है। 12 बच्चे हैं टोटल, साफ़ हेल्दी, सबके पाँव में रिंगें पड़ी हुई हैं, कोई बच्चा बीमार नहीं, कोई बच्चा ढीला नहीं है। ये चपड़ा है, ये इंडियन है, ये फिरोजपुरी है। ये देख लें ज़रा,